क्यूप्रम दमे में भी बड़ी मुफीद है, मैं आपको बता चुका हूँ, हैं? बता चुका हूँ, बात करते हैं नहीं बात करते हैं, बता चुका हूँ। लिखा हुआ है यहाँ पे दमा में और काली खांसी में। हाँ, काली खांसी में तो है, गर्मी से डेफिनेटली, बड़े बिल्कुल ठीक है। ठंड से फायदा हो। काली खांसी में बहुत मुफीद है, दमे में बहुत मुफीद है। अगर स्पेज़म को गर्मी से ज़्यादा तकलीफ पहुंचती हो, स्पेज़म बढ़ता हो और सर्दी से आराम आता हो, तो फिर क्यूप्रम इज द मेडिसिन। अगर सर्दी से तकलीफ बढ़े और गर्मी से आराम आए तो स्पेज़म में कौन सी सबसे अच्छी दवा है? मैकफॉस। मैकफॉस, हाँ। क्रैम्प्स का बता चुका हूँ आपको। क्यूप्रम और पोडोफाइलिन की क्रैम्प्स मिलती हैं बास केसेस में। क्यूप्रम की स्पेज़म्स का और क्रैम्प्स का आगाज टमी से है, अंदर अंतड़ियों में कोई सेंटर ऐसा है जिसकी वजह से शुरू होता है ये, और इसीलिए क्यूप्रम का हैजे से बहुत गहरा ताल्लुक है। और क्यूप्रम के हैजे और असहाल की गलत ट्रीटमेंट से मुस्तकिल एपिलेप्सी भी हो जाती है। और रबा में एक केस का मुतालिक तो मुझे यकीनी तौर पर इल्म है कि एपिलेप्सी थी बच्चे को। उसकी जब मैंने हिस्ट्री ली तो पता चला कि इसको हैज़ा हुआ था जिसको डॉक्टर्स ने सप्रेस कर दिया था, जिसको क्योर कहते हैं, क्योर कर दिया था। और इसकी एपिलेप्सी का ओरा हमेशा पेट से शुरू होता था, माउथ ट्विचिंग होती थी एक, और उसके बाद फिर वो बढ़ के एपिलेप्सी बन जाती थी। उसको मैंने क्यूप्रम दी, उसमें तो क्योरेटिव था बिल्कुल, फिर कभी दोबारा तकलीफ नहीं हुई। तो वो बीमारियां जो किसी वक्त किसी गलत इलाज की वजह से दब गई हों और जिस्म को उनकी शफा में हिस्सा लेने का मौका न मिला हो, उनको अगर आप ट्रेस बैक कर सकें तो किसी कम्बिनेशन की ज़रूरत नहीं है, उस दवा तक पहुंच जाएं जिसकी अदम इस्तेमाल के नतीजे में एक बीमारी मुस्तकिल करार पकड़ गई या शक्लें बदल ली उसने, उस दवा से शुरू करें तो वो ज़रूर ठीक हो जाएगा। इस ज़माने में मैंने आपको बताया था नज़ले के बाद क्रॉनिक केसेस होते हैं, उनके आगाज़ का अगर पता चल जाए तो फिर वो ज़्यादा आसानी से हल हो जाते हैं। क्योंकि मुझे ये पता है कि इससे शुरू हुआ था, पोटेशियम परमैंगनेट से। पहला नज़ला जो मुझे कॉन्शियसली याद है, जिसने फिर अगर पीछा छोड़ा तो फिर दोबारा आया उसी जगह से, और वो शुरू हुआ था लेफ्ट नॉस्ट्रिल से, यहाँ से। तो अब भी जब नज़ला का आके कुछ देर ठहर जाए तो यहाँ स्पॉट में वीकनेस पैदा हो जाती, नज़र आती है साफ। मेरा ख्याल है मैं ऊँची ताकत में खा के देखूँगा। उस ज़माने में हम शैम या मॉक फाइट्स किया करते थे, यानी यूँ झूठ मूठ की लड़ाइयाँ, उनमें मगर ऐसी झूठ मूठ की थी कि चोटें भी काफ़ी लगा करती थी। लकड़ी की तलवारें, और तलवार जब तक टूटे ना लगती भी थी दूसरे को, लकड़ी भी काफ़ी काटती है। और इसमें राख में पोटेशियम परमैंगनेट मिलाकर वो छटे देने, उसे बड़ी सख्त छींकें आती थी, और मुझे उन्होंने दवाई बनाने पे लगाया हुआ था और वो बनाते बनाते ही मेरा हाल बिगड़ गया था। राख में उसको, जो राख तो बड़ी जल्दी उठती है, उसमें पोटेशियम परमैंगनेट को घोटते थे ना जब, तो बड़ी धांस उठती थी। और वो काफ़ी सारे लड़कों के लिए, सारी टीम के लिए मैंने बनानी थी दवा। वो मुझे याद है, डेफिनेटली वो दिन था जहाँ से नज़ले का आगाज़ हुआ है। और बाद में मुख्तलिफ इलाज से ठीक हो जाता है, लेकिन मैं समझता हूँ इसको रूट आउट करने के लिए पोटेशियम परमैंगनेट ऊंची ताकत में इस्तेमाल करके देखनी चाहिए। फिर मैं आपको बताऊंगा कि क्या असर पड़ा इसका, ठीक है। इसलिए क्यूप्रम आवाज़ में अगर ज़रूरी हो और ना दी गई हो और मरज़ हट भी जाए तो क्यूप्रम का बाद में देना ज़रूरी हो जाता है। और मेरा ख्याल है बाद में जब दिया जाए, देर के बाद, तो उसकी ताकत बढ़ानी चाहिए। ये मेरा तजुर्बा है कि गहरे केसेस जो माजी में दबे हुए हैं, वहाँ वही छोटी ताकत काम नहीं आती जो उस वक्त काम आती थी, बल्कि गो हाई, बहुत ऊंची ताकत में दें तो उससे ज़्यादा इम्कान है उसको मरज़ तक पहुँचने का।
اس کے کریمپس میں پوڈوفائلم کے کریمپس بھی یاد رکھیں. پوڈوفائلم کے کریمپس بھی انتڑیوں سے تعلق رکھتے ہیں, اسی طرح وائلنٹ ہوتے ہیں جس طرح کیوپرم کے ہیں. پوڈوفائلم کے کریمپس بھی پاؤں پنڈلیوں میں اترتے ہیں اور انتڑیوں میں ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے ناٹس پڑ گئے ہیں. لیکن پوڈوفائلم کے کریمپس اور اس میں فرق یہ ہے کہ کیوپرم کے کریمپس کے ساتھ جو اسال ہیں وہ بالکل معمولی ہیں, ان کی مقدار تھوڑی, اور اسال کی اپنی ذات اتنی زیادہ توجہ نہیں کھینچتی جتنا کریمپس اور دیگر تکلیفیں ہیں. لیکن پوڈوفائلم میں ایک دم بڑا سپرٹ کرتا ہو جس طرح کروٹن کا اسال ہوتا ہے نا, کھلا ایک دم دست آئے گا, اور یہ اس کے کریمپس کی تشخیص کر دیتا ہے کہ یہ کیوپرم کا کریمپ نہیں ہے بلکہ پوڈوفائلم کا ہے. اور واٹری اسٹول جو پوڈوفائلم کا ہے یہ ہمیشہ یلو ہوتا ہے, واٹری اور یلو. اس کی اوڈر بھی بڑی سخت ڈریڈفل ہے. بعض بچوں میں نے دیکھا ہے جن کو پوڈوفائلم کے دست لگے ہوں, ان کے صاف ہونے کے باوجود بھی ان کے پاس جاؤ تو عجیب ذلیل قسم کی بدبو ہوتی ہے اس کی, اس کو بیان نہیں کر سکتا. اس لیے کتابوں میں بھی اس کو ڈریڈفل ہی کہتے ہیں. ہیپرسف کی کھٹی ہوتی ہے مثلا, اور سورائنم میں وہ کیرین کی طرح کی بو ہوتی ہے جیسے لاش سڑ رہی ہو. پیروجن میں بھی, مگر اس میں یہ بدبو جو ہے یہ میں نے جیسا کہ بیان کیا ڈریڈفل ہی ہے بس. اور کیوپرم میں ٹویچنگز بھی ہیں اور جرکنگ آف لمبس بھی ہیں,